हेलो गाइज, मैं हूँ बबलू और आज मैं कुछ अलग करने वाला हूँ क्योंकि आज आलू का ट्रैक बनाने वाला हूँ। क्योंकि आप लोग पिछले वीडियोज में देखे होंगे आलू को हमने ट्रैक्टर बनाए थे, मगर आज हम बनाएंगे आलू का ट्रैक। फिर से बनाएंगे ट्रैक। तो गाइज वीडियो में बने रहें क्योंकि अब शुरू करते हैं वीडियोज।
तो गाइज ये वीडियो कैसा लगा आप लोगों को, तो हमारे वीडियोज़ को देखने के लिए थैंक्स, और हमारे इसी तरह वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक भी कर देना दोस्त। टाटा।